नीरज देवी जी, स्वागत है आपका। हेलो। हाँ जी, हाँ जी, बोल रहे हैं ना कि हमारे पति को बहुत खांसी हुआ है। खांसी की शिकायत है, कब से है ये दिक्कत? हाँ जी, अरे खांसी तो मतलब सालों रहता है, लेकिन हल्का रहता है। इस बार तो कितना दवाई किए, बाकी ठीक ही नहीं हो रहा है। सूखी खांसी होती है या बलगम आता है? नहीं नहीं, कफ बहुत गिरता है। उम्र कितनी है उनकी? 40। ठीक है जी। देखिए, नुस्खा बहुत ज़रूरी है। आप लिख सकते हैं तो लिख लीजिए, नहीं तो मेरे YouTube से ले सकते हैं। लिखना ज़रूरी है, सही क्वांटिटी और सही दवा की। ये आप लिख लें, आपके पास पेन वैन होगा तो बड़ा अच्छा है। कॉपी ले लीजिए। सपिस्तान एक दवा का नाम है, उन्नाब एक दवा का नाम है, अलसी तो आप जानते ही होंगे। ये 100 ग्राम खरीद लें। और किचन में गरम मसालों में एक चीज़ जिसे पीपले कहते हैं या पीपला मूल कहते हैं, पहले तो बहुत यूज़ करते थे महिलाएं, अब तो जानती ही नहीं। वैसे आप तो जानना चाहिए, आप तो लग रही हैं कि घरेलू औरत हैं। 30 ग्राम पीपले, सपिस्तान, उन्नाब, अलसी 100 ग्राम, इनको पाउडर बनाएं और 1 चम्मच सुबह ही सुबह खाली पेट गर्म पानी से या खिला के चाय पिला दें या गर्म पानी, और 1 चम्मच रात को सोते समय भी दें। आप उन्हें दीजिए लगातार, कई महीने तक उनको फ़ायदा होना मुमकिन है।